ये एजीएस पिग फार्म का गेट है। अभी काम वर्किंग पे चला हुआ है। यहाँ पे अभी काम चला हुआ है। अभी बोर्ड वोर्ड नहीं लगा है यहाँ पे, तो हो सकता है आज शाम तक बोर्ड वोर्ड लग जाएंगे। हम थोड़ा जल्दी आ गए यहाँ पे। तो ये पूरा एरिया है यहाँ पे जो एजीएस पिग फार्म का है। जो भी भाई पिग का उद्योग करना चाह रहे हैं, पिग फार्मिंग का उद्योग करना चाह रहे हैं, जो पिग फार्मिंग करना चाह रहे हैं, वो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आपको एक एक बारीक से बारीक व्यू के बारे में हम यहाँ पे बताएंगे कि कैसे उसकी वैक्सीन होती है, कैसे क्या होता है, पूरा एक एक चीज़ हम आपको यहाँ पे समझाएंगे। तो ये आप देख रहे हैं, जहाँ तक आप देख रहे हैं ये पूरी एजीएस पिग फार्म की ही ज़मीन है। यहाँ पे इतने एरिया में इन्होंने पूरा फार्म बनाया हुआ है, ये आप देखिए। बाकी एड्रेस अगर और हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल सोचो आइडियाज़ में। मैं आपका परवीन शर्मा। आज हम जा रहे हैं एजीएस फार्म में, एजीएस पिग फार्म में, जहां जो अलवर डिस्ट्रिक्ट के एक छोटे से विलेज में स्थापित किया हुआ है। तो उसी की पूरा डिटेल हम जानने के लिए जा रहे हैं। पिछली वीडियो में मैंने लास्ट में डाला था कि कमिंग सून पिग फार्म, तो पिग फार्म की पूरी डिटेल हम जानेंगे। तो चलो हम चलते हैं एजीएस फार्म में। बस हम पहुंचने ही वाले हैं, तो ड्राइव। तो आज जो हम आए हैं, आज एजीएस पिग फार्म में हम आए हैं। तो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल हम दिखाएंगे कि पिग फार्मिंग कैसे कैसे होती है। तो अभी हम जो इन करने जा रहे हैं वो एजीएस पिग फार्म में इन करने जा रहे हैं। अभी हम आपको लेके चलते हैं एजीएस पिग फार्म में। पिग फार्म के अंदर, एजीएस पिग फार्म के अंदर हरीश सर है हमारे साथ, जो पूरा पिग फार्म का मुआयना हमें करवाएंगे। और इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा और पूरा एड्रेस भी डाल दूंगा। कोई भी आपका क्वेश्चन हो मेरे को कमेंट्स भी कर सकते हैं और सर से डायरेक्टली बात कर सकते हैं कि अगर किसी को बच्चे लेने हों या कोई सेल आउट करना हो, किसी भी पर्पज़ से हो, तो सर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और हम इसमें ये भी बताएंगे कि आप पिग फार्म के लिए कौन से बैंक से लोन ले सकते हैं और मैक्सिमम कितना अमाउंट हमें लोन मिल सकता है। तो सारी चीज़ें हम बताएंगे। तो चलिए अब पिग फार्म का हम मुआयना करते हैं पूरा। तो सर आप बताइए थोड़ा सा हमारे दर्शकों को। नमस्कार व्यूअर्स, ये जो हमारा पिग फार्म है एजीएस पिग फार्म के नाम से है। हमारी एक कंपनी है, आरओसी से रजिस्टर्ड है, एजीएस सिक्योर सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड, जो कि कम्प्लीटली पिग फार्मिंग के लिए रजिस्टर्ड है। सर तो आरएस का मतलब क्या है? ये आरओसी कंपनी रजिस्टर्ड जहाँ पे हमारी होती हैं उस सेंटर को आरओसी बोलते हैं। आरओसी मतलब अंडर गवर्नमेंट के, मतलब फुल प्रूफ गवर्नमेंट के अंदर है, पूरा अप्रूव्ड है गवर्नमेंट से। कोई ऐसा नहीं है कि आपको कोई फ्रॉड होगा, पूरा गवर्नमेंट से अप्रूव्ड है। आप साइट पे भी चेक कर सकते हैं, गवर्नमेंट पे पूरा का पूरा इनके पास सर्टिफिकेट है, सारा कुछ है। और कैसे कैसे स्टार्ट करना है सारा सर आपको बताएंगे। तो चलिए अभी हम बताते हैं। सर ये टोटल कितना एरिया होगा लगभग? ये 200 बाई 100 फीट का एरिया है, जिसके अंदर 200 फीट लंबा है, 100 फीट चौड़ा है। ये पूरा एरिया बिल्कुल। तो हमने लगभग कितने के राउंड अप में पूरा जो बनाया हुआ है ये पूरा एरिया मैंने अपने दोस्तों को। से कंस्ट्रक्शन है, कुछ इसमें थोड़ा सा इस बाकी है, वो भी अभी आप देख रहे हैं चल रहा है, 5-7 रोज में कंप्लीट हो जाएगा। तो क्योंकि इसमें क्या है कि 2 सेट हो जाते हैं, एक सेट कम्प्लीटली तैयार हो चुका है, तो एक सेट और तैयार हो जाएगा। तो सर ये बाहर ये लगभग कितने बीघा के अंदर आपने? लगभग हमारा 7 बीघा के अंदर टोटल आपने तैयार किया होगा। तो जिसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा जैसे इनका पानी वगैरह के लिए, खाद वगैरह के लिए वो एक ही साइड कर दिया। बाकी यहाँ पे 3 लगभग और सेट हमारे तैयार होंगे। तो सर इसमें जैसे है कि एक जो मिडिल क्लास का बंदा अगर ये बिजनेस स्टार्ट करना चाहे तो लगभग मिनिमम कितना अमाउंट में बिजनेस स्टार्ट कर सकता है और मिनिमम कितनी छोटी जगह पे ये स्टार्ट कर सकता है? ये डिपेंड करता है कि आपके पास कितनी पूंजी है, आप उसी के हिसाब से अकॉर्डिंग इसको शुरुआत कर सकते हैं। एक फिर भी मैं आपको एक बेसिक आइडिया दूं तो आप ये मान लीजिए आपके पास 15 से 20 लाख रुपए का इंतजाम होना चाहिए। बिकॉज केवल सेट तैयार करना और पिग लाना ही इसमें सब कुछ नहीं हो जाता। उनको फीड देना, उन पे केयर टेकिंग करना, सब चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो पिग फार्म के अंदर सर वैक्सीन वगैरह भी सारा प्रॉपर्ली होता होगा। इसके लिए मैं एडवाइस तो आपको ये दूंगा कि आप किसी जो आपका एनिमल डॉक्टर होता है उसकी पूरी गाइडलाइन ले लें। और वरना इनका एक चार्ट होता है जिसमें इनको टाइम टू टाइम, जैसे 2 से 3 वीक में कौन सा लगता है, बर्थ के टाइम में कौन सा लगता है, वो चार्ट मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा। हाँ वो हम स्क्रीनशॉट हम डाल देंगे अपने वीडियो के अंदर स्क्रीनशॉट। तो सर ये जो बनाया हुआ है आपने, ये थोड़ा सा बताएंगे कि जो ये मतलब
देसी भाषा में टंकी टाइप बोलेंगे इसको। ये जो टंकी टाइप ये बनाया हुआ है, ये किसके लिए बनाया हुआ है जो सर? आप टंकी टाइप बता रहे हैं ना, ये क्या है कि बच्चों के जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए ये होता है कि रात को जैसे सर्दी हो ये हो तो इस तरीके से इसमें हम बच्चे रख सकते हैं। जो अभी जो मादाएं बच्चे देंगी तो मतलब जिसका जन्म होगा अभी वो बच्चे इसके अंदर रख सकते हैं, केयरफुली बिल्कुल रख सकते थोड़ा हैं, ठंड ताकि उनको दूसरी चीज़ों से नुकसान ना हो। ओके, मतलब कोई दूसरा टच ना हो, बिल्कुल। कोई आपस में टच ना हो। इनमें इन्फेक्शन का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो वो चीज़ें ये रहता है कि बाहर से लोग आपके यहाँ ज़्यादा विजिट ना करें, या तो अपने जो यहाँ पे जो स्टाफ रहता है वही इनकी प्रॉपर केयर टेकिंग करे। तो सर जैसे ये यहाँ पे पूरा कच्चा रहेगा सर, या इसमें भी कुछ मतलब इसमें सेम जो इधर बना हुआ है हम मतलब देख रहे हैं, वही इधर फर्स्ट टाइप में टाइल टाइप में लग जाएंगे इसके अंदर भी। तो ये जो नाली बनी हुई है पूरा डस्ट वगैरह जाने के लिए, जो वेस्टेज है वो जाने के लिए। ये जाने के लिए पूरा होता है। तो सर जो ये पाइपें इसके ऊपर लगी हुई हैं, ये पाइपें किस पर्पज से लगी हुई हैं? क्योंकि दोनों साइड ये ओपन है। ये पानी पीने का है, जो आप ये नीचे देख रहे हैं ये बच्चों के पानी पीने का है, और जो देख रहे हैं ये बड़े जो होते हैं पिग उनके पानी पीने का सिस्टम। इसमें क्या होता है कि एक निप्पल आती है वो लगा दी जाती है ऑटोमेटिक, जिसमें जाएगा अपना पिग मुंह करेगा सामने और पानी पीना शुरू कर देगा। मतलब ताकि उसको उनको टच करेगा और पानी उसमें मैं दिखाऊंगा आपको, लगी हुई है आगे। तो सर ये लगभग ये पूरा सेट है, ये अभी वर्किंग पे चला हुआ है, अभी प्रॉपर्ली वर्क नहीं हुआ, इसमें अभी काम एक चल रहा साइड से है। कंप्लीट हो चुका है, दूसरी साइड से हो रहा है, तो अभी भी लगभग हो जाएगा। तो सर इसमें जो ब्रीड हैं अपने जो भाई कई भाई सोच रहे होंगे ये उद्योग करने के लिए, जो ये छोटा सा फार्म है ये ओपन करने के लिए, तो इसमें जो ब्रीड्स हैं कौन कौन सी ब्रीड्स हम रख सकते हैं, और नॉर्मली कौन सी ब्रीड्स अवेलेबल हो जाती हैं हमारे यहाँ लोकल के अंदर? क्योंकि सर बाहर से तो काफ़ी कॉस्टली पड़ जाती हैं मंगाना, तो जो लोकल में मिलती है वो थोड़ा सा सस्ता मिल जाता है और बंदा अफोर्ड भी कर सकता है। तो कौन कौन से ब्रीड हैं जो हम फिलहाल अभी करंट में हमारे फार्म हाउस में? देखिए अपने पास अभी 2 टाइप की ब्रीड है, तो एक्स्ट्रा वाइट लार्ज है और एक वाइट लार्ज है। फिलहाल में और भी अभी 1-2 दिन में अलग से वाइट वाले जो आएंगे वो आ जाएंगे। इनको जो अभी आप देखेंगे मैं दिखाऊंगा आपको, इनको ऑस्ट्रेलियन पिग कह सकते हैं हम, ये ऑस्ट्रेलियन प्रजाति के होते हैं। और जो हम अपने एरिया में देखते हैं लोकल एरिया में, वो पिग इसमें काम नहीं देते आपके। वो देसी पिग जो होते हैं, जो मतलब जो देसी भाषा में बोले तो गलियों में घूमते रहते हैं, वो काम नहीं देते, वो अलग क्वालिटी होती है। तो ये जो बनाए हुए हैं सर, ये मतलब किस पर्पज से बनाए हुए हैं ये? इसमें हम अपने पिग वगैरह रखते हैं, ये इनको बोल सकते हैं पिग के क्वार्टर बोल सकते हैं, एक देसी अपनी भाषा में बोले तो। ये अलग अलग पिग के इसके अंदर 2 से 3 पिग एक के अंदर हम रख देते हैं। तो मतलब 2 से 1 पिग आप यहाँ पे सेट करते हैं, पिग अपने आप ही कोई से में नहीं जा सकते? एक बार शुरुआत में उनको बता देते हैं कि ये आपका है, फिर वो जैसे हम अपने हाँ, मतलब आदत पड़ जाती है उनको, जैसे डॉग वगैरह को पालते हैं तो सेम उसी जाएंगे। तो सर ये जो पीछे का एरिया हमें दिख रहा है, ये आपने ओपन किया हुआ है, हम अपने दर्शकों को भी दिखाएंगे ये एरिया। तो ये जो ओपन किया हुआ पीछे, ये किस पर्पज से छोड़ा हुआ है सर? आपको एक सबसे बड़ी बात बताऊं, जो ये पिग होते हैं ना, इनको गंदगी बिल्कुल पसंद नहीं आती है। तो ये जो भी अपनी गंदगी वगैरह है ये बाहर आके करते हैं। मतलब वही चीज होगी सर जो मतलब आउट ऑफ कंट्री का जो चल रहा है, इनका पूरा का पूरा विदेशी सिस्टम हो रहा है। अपने बिल्कुल भी जगह को गंदी नहीं करेंगे, यदि इनको करना है पोटी वगैरह करनी है तो बाहर आएंगे, बाहर कर देंगे। तो सर ये मतलब प्रॉपर्ली हमें समझाना पड़ता होगा, स्टार्टिंग में गाइड करना होता होगा कि एक दो बार उनको बताना पड़ता है कि आप जैसे उनको ये मतलब ट्रेंड करना पड़ता है, छोड़ देते हैं फिर शाम को छोड़ देते हैं, तो 1-2 दिन में उनको हैबिचुअल हो जाते हैं वो इस चीज़ के। मतलब ट्रेंड करना पड़ता है स्टार्टिंग में हमें कि किस टाइम उनको खाना देना है, मतलब जैसे हम एक डॉग को ट्रेंड करते हैं वो सेम चार्ट होता है, उस सेम चार्ट चीज़ के है, तरह ही हमें फॉलो करना पड़ता है। तो वो पूरा प्रॉपर्ली ये हो जाता है। तो मेरे भाइयों को एक बार दिखा दीजिए आप, ये पूरा एरिया है पिग फार्मिंग का। तो उधर अगर भाई आपको दिख रहा हो तो उधर पिग भी हैं इसमें, मैं आपको वहाँ भी जाके दिखाऊंगा पूरा। तो ये पीछे का जो एरिया है उसके बारे में भी हम सर से थोड़ा सा जानेंगे। तो उससे पहले हम पिग्स की क्वालिटी हम चेक करेंगे। ये पीछे का पूरा एरिया है, आप देख रहे होगे, उधर ट्रॉली खड़ी है वो भी आपको दिख रही होगी। तो ये किस पर्पज़ से छोड़ा हुआ बैक साइड में, यहाँ पे क्या चीज़ बनेगी वो सारा हम जानेंगे। और सर यहाँ पे किस टाइप से लाइट देते हैं, क्योंकि आसपास मेरे को कहीं लाइट नहीं दिख रही, यहाँ पे पूरा खेत के अंदर है ये पिग फार्म। तो सर ने बताया था हमें कि यहाँ पे सोलर पैनल यूज कर रहे हैं, यहाँ पे सोलर पैनल यूज कर रहे हैं। तो सर हम एक बार आपका सोलर पैनल पहले देखना चाहेंगे, जहाँ पे आपने सोलर का वो बनाया हुआ है। तो अभी वहीं पे चलते हैं।
तो सर ये पूरा एक सेटअप है यहाँ पे सर, वर्किंग के लिए कितने बंदे चाहिए मिनिमम? देखिए ये सब पिक की क्वांटिटी पे निर्भर करता है। तो आपको जैसे मिनिमम यदि आप 20 से 30 पिक रखते हैं तो आपका एक बंदा भी काम कर सकता है। उससे ज़्यादा होता है तो उसी हिसाब से क्वालिटी मतलब बंदे बढ़ा सकते हैं उसी हिसाब से। तो कम में भी काम चल सकता है, बट वही है कि आप यदि कम रखेंगे तो केयर टेकिंग जो होगी वो प्रॉपर ढंग से नहीं हो पाएगी। तो मतलब वही है भाई, जिस हिसाब से आप पिक रखोगे, जिस हिसाब से आपको फार्मिंग करनी है, उसी हिसाब से आपको बंदे भी यहाँ पे रखने होंगे, जो यहाँ पे वर्कर्स होंगे, जो भी आप जिन भी भाइयों को यहाँ पे अपॉइंट करेंगे इनकी देखभाल के लिए, तो उसी क्वांटिटी के हिसाब से आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा कि इतने बंदे आप यहाँ पे रख सकते हैं। क्योंकि भाई इसमें एक प्रॉब्लम ये हो जाती है, मान लीजिए आपने 100 पिक रख लिए और बंदा आपके पास एक है, तो वो बेचारा पूरा टेक नहीं कर पाएगा, टेक और नहीं कर पाएगा, वो कोई ना कोई पिक मिस हो जाएगा, वो खाना नहीं खा पाएगा, प्रॉपरली डाइट नहीं मिलेगी, तो वो वीकनेस उसमें आएगी, पूरा वो कहते हैं ना कुपोषण का शिकार हो जाएगा एक तरीके से। तो कोई ना कोई पिग की डेथ भी हो जाएगी, जिसमें आपको भारी नुकसान हो सकता है। तो वो सब चीज़ें देखते हुए कि स्टार्टिंग में थोड़ा सा इन्वेस्ट करना होगा आपको, बाद में तो ये तो है कि कोई भी बिजनेस आप करोगे थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना होता है। बिजनेस के अंदर आपको मार्केट सर्च भी करना होता है कि किस एरिया में आप अपना कोई भी चीज़ तैयार करते हैं तो किस एरिया में आप सेल आउट कर सकते हैं, कहाँ से आप बच्चे ले सकते हैं, वो सारा आपको हम यहाँ से बता देंगे, कोई इशू नहीं है हमें। और जो भी आपको हेल्प चाहिए तो हम जो नंबर आपका सर को डालेंगे, सर का नंबर जो डालेंगे, आप सर से भी बात कर सकते हैं, वो आप हमसे भी कमेंट करके बात कर सकते हैं। तो उस पर भी हम प्रॉपरली, अगर कोई भी आपका ऐसा टॉपिक है जो आपको समझ नहीं आया, तो पूरे टॉपिक पे हम प्रॉपरली वीडियो बनाएंगे सर के साथ। जिस भी जैसे हमारे पास कमेंट ज़्यादा कमेंट आएंगे तो हम प्रॉपरली वीडियो उस पर बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अभी वो देख लेते हैं यहाँ पे जो सोलर पैनल का जो बनाया हुआ है इन्होंने सर ने। क्योंकि गाँव देहातों में मैक्सिमम प्रॉब्लम होती है कि नाइट में लाइट नहीं आती, तो सोलर का जो सेटअप है वो बहुत ही मेरे को अच्छा लगा कि सोलर सेटअप है। साथ सर इस पर सब्सिडी भी मिली होगी सोलर पे? मिलती है सब्सिडी वगैरह भी, यदि प्रॉपर ढंग से किया जाए तो। तो अगर आप गवर्नमेंट के थ्रू ले रहे हैं, पूरा प्रोजेक्ट आप सबमिट कर रहे हैं बैंक से, आप बैंक के सामने प्रोजेक्ट आप रख रहे हैं, पूरा फाइल बना के आप रख रहे हैं, तो उसमें आप सोलर का भी आप फाइल उसमें ऐड कर सकते हैं कि हमने अपना भाई सोलर प्लांट भी वहाँ लगाना है, 2 किलोवाट 3 किलोवाट। वो डिपेंड करेगा कि आपका वहाँ पे कितना लोड है, आप कितना बड़ा वहाँ फार्म लगा रहे हैं और कितनी लाइटें लगा रहे हैं आप। तो वो सारा डिपेंड करता है इसके किलोवाट पे कि आप कितने किलोवाट लोड है, वो आप बैंक के सामने प्रपोजल रख सकते हैं। और बैंक के सामने जब आप प्रपोजल रखेंगे तो वहाँ से आपको हेल्प मिलेगी और शायद सब्सिडी भी आपको मिलेगी वहाँ से, सब्सिडी भी। तो आप वो सारी चीज़ें आप बैंक से ही क्लियर कर पाएंगे, क्योंकि उसके लिए बैंक की तो मैं आपको नहीं बता सकता वो कितनी सब्सिडी आपको देते हैं सोलर के ऊपर, वो किलोवाट पे डिपेंड करता है। और हर कंपनी की अलग अलग सब्सिडी है। हर गवर्नमेंट, चाहे हरियाणा हो, राजस्थान हो या MP UP, कोई भी गवर्नमेंट हो, सबकी सब्सिडी भी अलग अलग है। कोई 25%, कोई 20% देता है और कोई 10% भी देता है। तो वो आप डायरेक्टली भी सोलर कंपनी जो आपको बेस्ट लगती है, आप गूगल पे रिव्यू चेक कर सकते हैं, उसका गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं, उनसे कोटेशन मंगा सकते हैं और अपने बैंक की फाइल में वो लगा सकते हैं। राइट सर? तो चलिए अभी हम चलते हैं सोलर प्लांट के अंदर। तो रास्ते से तो बहुत लंबा हो जाएगा, हम शॉर्टकट मारते हैं। तो अभी हम थोड़ा सा शॉर्टकट मार रहे हैं भाइयों, क्योंकि रास्ता बहुत लंबा हो जाएगा, उधर से घूम के जाएंगे। तो आप शॉर्टकट मत मारना, आप रास्ते आना भाइयों। शायद हमारा कैमरामैन भी थोड़ा थक गया है वीडियो बनाते बनाते ज़्यादा। तो ये पूरा सोलर प्लांट बनाया हुआ है। तो ये पूरा एरिया है यहाँ पे। अभी और भी यहाँ पे बनेंगे, पूरा प्लांट बनेगा और भी पिग आएंगे यहाँ पे। अभी तो थोड़ा सा कम ही पिग है यहाँ पे। तो अगली वीडियो जो हम सेकंड पार्ट बनाएंगे उसमें आपको जब ये पूरा तैयार हो जाएगा, सब हम सामने बोर्ड भी लग जाएंगे, पूरा इसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है पूरी तैयार हो जाएगी, पूरी कंस्ट्रक्शन तैयार हो जाएगी। तो उसके बाद हम यहाँ पे पूरा आपको दोबारा विजिट करके दिखाएंगे पूरा कि क्या क्या और आप इसमें ऐड कर सकते हैं, क्या क्या सर ने और ऐड किया है यहाँ पे। तो आइए अभी एक बार देख लेते हैं हम। तो ये पूरा सोलर का प्लांट है। 3 किलोवाट का हमने ये सोलर लगा रखा है। सर ने ये 3 किलोवाट का लगाया हुआ है दोस्तों। इसमें शायद आई थिंक 4 पैनल हैं।
मेरे ख्याल से 350 वाट के होंगे आई थिंक ये पैनल, राइट सर? लगभग 350 वाट का एक पैनल होगा ये। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये सोलर पैनल है ये। तो इसके अंदर जो इन्वर्टर लगा हुआ है सोलर का, ये डायरेक्टली धूप देते हैं और उससे आपकी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो ये अंदर इसमें सर्किट में 3 किलोवाट में 2 बैटरी और एक इन्वर्टर लगाया हुआ है जो डायरेक्टली वर्क कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा अभी चल रहा है ये पूरा। इस पे जो करंट आया हुआ है, जो जितनी वोल्टेज निकाल रहा है, सारा डिस्प्ले में दिखा रहा है। यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी का अलग ही पड़ा हुआ है पूरा। ये पूरा सिस्टम अंदर से आप देख सकते हैं कैसे पैनल पूरा सेट किया हुआ है। और एक मैं ये कहूँगा एक छोटी सी जगह में इन्होंने प्रॉपरली बढ़िया तरीके से सेट किया है। कोई अलग से ईंटों से कोई चीज़ नहीं बनाई इन्होंने, सिर्फ एंगल पे ही पूरा सेट किया है। आई थिंक ये कंपनी वाले करके गए होंगे सर सारा। कंपनी वालों ने जैसे लगाया है वगैरह, बाकी जो सेटअप का तरीका था ये हमने ही बताया था उनको किस तरीके से क्या करें। ओके, ये जो पूरा सेटअप का है ये सर का आइडिया है कि ऐसे ऐसे हम बना सकते हैं कम खर्च के अंदर। मेरे ख्याल से ये सीट तो कॉस्टली पड़ी होंगी सर, उससे तो कॉस्टली पड़ी होंगी ये सीटें। बट आप नॉर्मली तरीके से आप ऐसे शटर जलवा सकते हैं। उसके बाद अगर जैसे आपके पास व्यूज होता है, आई थिंक जैसे आपके पास मनी होती है, आप गाँव के अंदर वैसे जो गांव के अंदर दीवारें बनाते हैं ना, उसकी देसी भाषा में क्या बोलते हैं सर, झुंडे। बिल्कुल। तो उनकी भी आप दीवारें खड़ी कर सकते हो, कोई ऐसा इश्यू नहीं है। बट उसमें ये चीज़ आपको सोचना होगा कि पानी अंदर बिल्कुल भी ना जाए, क्योंकि इन्वर्टर बैटरियों के पास अगर पानी जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी पूरी और वो ख़राब हो सकते हैं, जिससे बहुत प्रॉब्लम आपको क्या मतलब समझ सकते हैं कि अंडर वारंटी भी ख़त्म हो जाती है। तो अभी हम चलेंगे पिग्स की क्वालिटी चेक करेंगे, कौन कौन सी ब्रीड्स हैं सर के पास, वो सारा हम देखेंगे इसमें। तो चलिए अब वापस हम चलते हैं फार्म के अंदर। हाँ दोस्तों, अब अंदर चलते हैं हम पिग फार्म के अंदर। तो यहाँ पे जो पिग्स रखी हुई हैं सर ने, अभी 2 ही ब्रांड यहाँ पे रखी हुई हैं। तो दोनों ऑस्ट्रेलियन ब्रांड के बारे में हम आपको दिखाएंगे। ये हरीश सर हैं हमारे पास जो पूरा विजिट करवा रहे हैं हमें। तो अभी जो हम पूछ रहे हैं सर से कि ये जो कौन कौन सी ब्रेड है, ये सर हमें बताएंगे कौन सा इसमें जो बता रहे थे 2 ब्रांड जो रखी हुई है कौन कौन सी है। इसमें ऑस्ट्रेलियन लार्ज वाइट है और ये प्रेग्नेंट मादा है जिनको अभी ये प्रेगनेंसी पीरियड में है, और जैसे ही ये बच्चे देने के लिए वो होंगी तब इनको सेपरेट कर दिया जाएगा अलग अलग सिंगल बाड़े में। ओके सर, जो अभी जो ये अलग अलग आपने दिखा रहे हैं, जो ये पूरा मतलब ये जो मादा है यहाँ पे, तो ये इसको जब ये मतलब बच्चे देती हैं तो खाने के लिए किस किस टाइम क्या क्या देना होता है इनको? मेनली एक्चुअल में इनके लिए कोई स्पेशल है नहीं। इनको पहले से एक फीड जो प्रीमियम फीड है वो कंटिन्यू चलता रहता है, और जैसे ये बच्चे दे देती है तब दूध के लिए एक अलग से साउ फीड होता है, वो मेनली उसके दिन के बाद में चलाया जाता है। बट स्पेशल प्रेगनेंसी के पीरियड में वैसे कुछ नहीं देते अलग से। ओके सर, जो हमने सुना है यहाँ पे कि भाई जो पिग्स होती हैं थोड़ा गंदगी वगैरह फैला रही हैं, अभी आपने बीच में वीडियो में भी बताया था कि ये सब बाहर करती हैं, तो कैसे क्या होता है सर? एक्चुअल में क्या होता है कि जो वेस्टेज के फार्म होते हैं उसमें तो थोड़ा बदबू का और स्मेलिंग का भी रीजंस बनता है। बट ये जानवर ऐसे होते हैं, ये इतने गंदे जानवर नहीं हैं। ये अपने लैट्रिन और बाथरूम बाहर जाते हैं और उसी एरिया में जाके करके आते हैं। वहीं पे साइड में इनके लिए ड्रिंकिंग निपल्स लगी हुई हैं, उनका यूटिलाइज करती हैं। सर, जो आपने जो 2 ब्रांड बताई थी, वाइट लार्ज और मीडियम लार्ज, ये कौन सा ब्रांड है ये वाला? ये लार्ज वाइट है। और अभी जो ये कर रहा है ये क्या कर रहा है सर? ये बच्चों को जैसे देख रहा है, ये नाइट में ही ये प्रेगनेंसी हुआ है इनको, आज नाइट में ही। तो इसके जो बच्चे हैं उनको देखभाल कर रहा है। एक बच्चे के पैर में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो ये जो स्प्रे डाल रहे हैं, ये स्प्रे जो है, तो ये स्प्रे मतलब ये घाव के ऊपर लगाने का होता है सर? ये वैसे एक तरह से हम भी यूज कर सकते हैं, उस टाइप का है, आयुर्वेदिक टाइप है, हल्दी टाइप में बनाया हुआ ये वैक्सीन है एक। मतलब ये नॉर्मल मेडिकल दुकान में मिलता है। तो ये डॉक्टर ने सलाह दी होगी ये लगाने के लिए? डॉक्टर ने बताया, तब उसके अकॉर्डिंग हम इसका। सर, जो ये हमारे पास जो ये वर्कर्स जो आपने रखे हुए हैं, जो काम करने वाले रखे हुए हैं, ये कितना टाइम से रखा हुआ है सर? ये एक्चुअल में जब शुरुआत किया था तब से ही है, और अभी अपना अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो अभी चालू किया है महीने भर पहले से ही।
अभी धीरे धीरे इसका आगे डेवलप होता रहेगा। लेकिन जिस भी पर्सन को आप रखते हो उस पर्सन का वेरिफिकेशन कराना बहुत ही ज़रूरी है। वो आपके पास जहाँ से भी आया है, ये अपना बंदा एमपी से है, तो इनका वेरिफिकेशन हमने अपनी तरफ से करवा लिया है। तो सर जैसे किसी भाई को ज़रूरत हो कि भाई वो बंदा रखने के लिए, तो कैसे सर्च कर सकता है कि वो ये बंदा मतलब सही है, ये पिग फार्म संभाल सकता है? देखो एक्चुअल में दो चीज़ें होती है, या तो किसी पिग फार्म वाले से जो ऑलरेडी पुराने टाइम से चला रहे हों उनसे हम संपर्क करते हैं, या जो बच्चे उनके साथ में काम कर रहे हों जिनको नॉलेज हो, नॉलेज वाले पर्सन को यहाँ पे रखना चाहिए, या फिर इनको ट्रेनिंग दिलवा के। ओके सर, अभी हमारे जो दर्शक हैं, जो सब्सक्राइबर हैं, वो देख रहे हैं कि बिल्कुल साफ दिख रहा है पूरा का पूरा, ये पूरा व्यू बिल्कुल साफ है यहाँ पे, जो अभी पीछे भी हमने देखा है और यहाँ पे भी अभी जो देख रहे हैं। मतलब इनको पिक्स को ट्रेंड किया जाता है इन चीज़ों के लिए कि आप बाहर लैट्रिन बाथरूम जो भी है, वेस्टेज जो है, ये पूरा बाहर करें। ऐसा नहीं है, एक्चुअल में क्या होता है, ये प्रजाति ही कुछ इस तरह से है, जैसे संस्कार बच्चे परिवार में देख के एक तरह से अडॉप्ट कर लेते हैं, इसी तरह से ये जानवर है, इनके अपने माता पिता को ऐसे देखते हुए उसी कल्चर को ये फॉलो अप में चले जाते हैं, फॉलो अप कर लेते हैं। तो सर अभी जो आपने हमें दिखाया था थोड़ा सा, जो निप्पल्स वगैरह का जो आप बता रहे थे कि निप्पल्स वगैरह है, तो वो अभी आप हमें दिखाएंगे सर? देखो इसके जो आउटसाइड में निप्पल्स के लिए लगाया हुआ है, पाइपलाइंस बिछी हुई है उनके लिए, तो वहाँ पे आप पाइपलाइंस के जरिए ये लोग पानी का काम करते हैं। वो मैं आपको आपके सामने जो व्यू दिखाई दे रहा है, ये देखो सामने निप्पल्स लगी हुई है, इनमें ये पानी यूज़ करते हैं ड्रिंकिंग वगैरह के लिए। ये खुद ही वहाँ उस जगह पे जाके पानी पी लेते हैं। मतलब इनको पुश करने से ये पानी खुद अपने मुंह से ही दबाते हैं, खुद पुश होने से वहाँ से पानी निकलता है, और पानी निकलने की वजह से ये पी के वहाँ से हट जाता है। तो सर ये दिख रहा है थोड़ा सा कटिंग किया हुआ है, तो ये अपनी बनाई हुई है या फिर ये ऑटोमेटिक कंपनी से बन के आती है? नहीं, ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग है, ये अपना कोई वो नहीं है, ये स्पेशली इनके लिए ही प्रोवाइड किया जाता है कंपनियों के द्वारा, इनके ही फेस के अकॉर्डिंग उस तरह से मैन्युफैक्चरिंग उस हिसाब से किया जा रहा है। तो सर एक चीज़ और इसमें हम पूछना चाहेंगे कि जो आप फूड दे रहे हैं इसके लिए, तो मतलब वो उसकी टाइमिंग क्या है सर, और किस किस टाइम आप ये फूड दे रहे हैं अब इनको? देखो मेनली क्या है, सभी पर्सन्स अकॉर्डिंग टू वेदर कंडीशन के हिसाब से इनको फीड डालते हैं। तो सर्दी के टाइम पे मेनली क्या है, 8 बजे के समथिंग सुबह मॉर्निंग में डालते हैं, और शाम को 6 या 6:30 के आसपास इवनिंग में डालते हैं। और वहीं समर का टाइम होता है तो मॉर्निंग में 6 बजे के आसपास मॉर्निंग में डालते हैं, और इवनिंग सेशन की बात करें तो अपन 8 बजे के आसपास डालते हैं। ओके तो सर जैसे ये फूड हमें यहाँ पे दिख रहे हैं, अलग अलग क्वालिटी के फूड हैं, तो इनमें से कुछ ऐसा है कि बच्चे का फूड कौन सा है और बड़े का फूड कौन सा है? अपने पास टोटली 4 टाइप के फीड आते हैं जनरली। मैं सर 1 मिनट आपको रोकूंगा इसमें। हमें अभी अपने भाइयों को ये बता दें कि हम किसी की ऐड नहीं कर रहे यहाँ पे, और ना ही कुछ ऐसा कर रहे हैं कि हमें किसी से कोई पैसा मिल रहा है, कोई ब्रांड के हम ऐड नहीं कर रहे हैं यहाँ पे बिल्कुल सिर्फ हम इस वे से आपको ये दिखा रहे हैं कि आप अगर कोई भाई ये काम स्टार्ट कर रहे हैं तो वो कुपोषण का शिकार ना हो, उनके पिक्स वो प्रॉपरली अपना जो भी है खाना दे सकें। तो अभी हम सर से कंटिन्यू कर रहे हैं और सर से कंफर्म करेंगे कि सर कौन कौन सा फूड और किस टाइम देना चाहिए, बच्चे का फूड कौन सा है, बड़े का फूड कौन सा है, वो सारा हम इसमें वीडियो में आपको बताएंगे। बट ये बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि हम किसी कंपनी का प्रमोशन कर रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से, या किसी कंपनी ने हमें कोई प्रमोशन करने के लिए कुछ पैसे दिए हैं, ये हमने कुछ भी नहीं किया ऐसा इस वीडियो में। हम सिर्फ आपको नॉलेज के लिए हम ये दिखा रहे हैं कि ये फूड सर यूज कर रहे हैं। अगर आपको नहीं मिलता तो सर से आप बात कर सकते हैं, सर से कॉलिंग पे कांटेक्ट कर सकते हैं, सर आपको प्रोवाइड भी करा सकते हैं फूड, और आप ले भी सकते हैं। तो सर से हम बात करते हैं आगे। देखो जनरली 4 टाइप के फीड अपने पास अवेलेबल हैं। स्टार्टर है जो ये पिंक कलर में यहाँ पे रखा हुआ है, ये स्टार्टर है जो बच्चों को दिया जाता है। 1 महीने से लेके 2 महीने तक के बच्चे को यूज करवाया जाता है, जिसका लिमिट्स होता है चार्ट के अकॉर्डिंग। दूसरा अपने पास होता है ग्रोअर फीड होता है, जो साइड में यहाँ पे रखा हुआ है, ये ग्रोअर फीड है। ये 2 महीने से अबव के बच्चे को दिया जाता है, ग्रोअर फीड है। इसके बाद प्रीमियम फीड होता है जो मादा प्रेग्नेंट पीरियड में रहती हैं उनको डालते हैं अपन उस चीज़ को। और एक होता है साउ। सर 1 मिनट में रोकूंगा, जो ये वाला फूड है जो अभी आप दिखा रहे हैं, इस फूड की कोई मात्रा होती है सर? नहीं, मात्रा तो इसमें एक्चुअल में क्या है, एक पैमाना बना हुआ है कि कितने दिन के बच्चे को क्या दिया जाता है, वो चार्ट बना हुआ है।
जो एक अपने को डॉक्टर भी बताता है, जो फूड कंपनी है वो भी चार्ट प्रोवाइड कर देती है। तो उसी के अकॉर्डिंग अभी ये वाला है, ये प्रीमियम फीड है, और इसमें एक है साउ फीड। साउ फीड हम उसको देते हैं जो मादा बच्चों को दूध पिला रही होती है, उनको साउ फीड दिया जाता है, और प्रीमियम फीड वो देती है जो प्रेगनेंसी पीरियड में होती है। उसके अलावा अपने पास फीड के अलावा जिस तरह से आप किसी कंपनी का है ना, जिस कंपनी का आपको रिजल्ट्स अच्छे मिले, आप उसी कंपनी का फीड खिला के यूटिलाइज करवा सकते हैं। तो सर अगर कोई भाई हमारा आपसे कांटेक्ट करना चाहें तो आप बताएंगे इसको? देखो, बाई और सेलिंग का सबसे बड़ा इशू होता है, इनको बेचने और खरीदने का कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। आप कहीं भी सेल आउट कर सकते हो। अगर किसी से वैसे नहीं हो रहा तो आप वो हमारे से भी संपर्क कर सकता है इस मैटर पे, हम उनके जानवर खरीद सकते हैं। तो अभी हम पीछे की साइड चल रहे हैं भाई, जहाँ पे सर ने हमें स्टार्टिंग में बताया था कि पाउंड है, पाउंड मतलब पाउंड एरिया है, वो पाउंड वहाँ पे बनाएंगे सर। तो वो पूरा एरिया हम आपको अभी दिखाएंगे कि ये जो एरिया है ये पूरा पाउंड वाला है। तो सर से हम अभी पूछेंगे कि ये किस पर्पज़ से पाउंड बना रहे हैं सर, एक बार बताएंगे आप? एक्चुअल में क्या होता है कि इसके अंदर जो लेबर कॉस्टिंग है वो हाई होने की वजह से, इसके साथ साथ क्या हो सकता है जिससे हम एक मार्जिन निकाल सकते हैं वहाँ से। तो इसके वेस्ट में क्या होता है कि फीड जो खिला रहे हैं उसके अंदर कुछ बचे हुए मात्रा पानी के जरिए धुलाई के टाइम पे पौंड के अंदर चली जाती है। जो नाली जो आपने बनाई हुई है सर, जो अंदर का वेस्टेज है वो सारा इस पाउंड में आ जाएगा? बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो पाउंड है, ये जो आपने खाद जो बना रहे हैं आप साइड में, जो एक थोड़ा सा कूड़ा हमें दिख रहा है ये डला हुआ खाद टाइप में, जो गोबर है, ये आई थिंक वेस्टेज है पिग्स की। तो ये किस पर्पस में आप तैयार कर रहे हैं सर? एक्चुअल में क्या है, सफाई का विशेष ध्यान रखने के लिए हम लोग क्या है गोबर को अलग से उठवा देते हैं। तो उससे क्या होता है, एक तो पानी कम वेस्ट होता है और धुलाई जल्दी हो जाता है, और इससे क्या है अपन जैविक खाद में कन्वर्ट करने के लिए इसका एक प्रोजेक्ट लगाएंगे। मतलब ये जैविक खाद में कन्वर्ट आप करेंगे। तो जो ये साइड में जो जगह छोड़ी हुई है सर, ये वाली, ये जगह किस पर्पस में आप यूज लेंगे? ये एक्चुअल में जैविक खाद बनाने के लिए इसमें प्लांट्स की एक रो बनाई जाएगी, जिसमें 4 फुट हाइट के और 8 बाई 8 लंबाई के गड्ढे बनाए जाएंगे, और उनमें क्या है एक सीरीज में खाद को डालते रह जाएगा और वो प्रोसेसिंग करके उसको खाद में कन्वर्ट किया जाएगा। तो सर इससे बायोगैस भी बन सकती है? बायोगैस बन सकती है, बट बायोगैस का उतना सक्सेसफुल अभी तक है नहीं इसमें, क्योंकि वो ओपन होने की वजह से उसमें बायोगैस बना नहीं सकते। मतलब ओपन स्ट्रक्चर ओपन होने के कारण हम उसमें बायोगैस नहीं बना सकते। बट इन फ्यूचर हम सोच सकते हैं सर इसके लिए कि इससे वेस्टेज से बायोगैस हम तैयार कर सकें? हाँ बिल्कुल। कोई भी भाई है जो इससे प्रॉफिट ले सके बायोगैस तैयार करके? एक्चुअल में क्या है, बड़े लार्ज स्केल में जिसका फार्म होता है उसके पास गोबर की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से वो कर सकता है, उसको वो कर सकता है। तो भाइयों ये पूरा पिग फार्म था जो सर का अभी चल रहा है, अभी पूरा वर्किंग में है, अभी प्रॉपर बना नहीं है। जब भी ये पूरा प्रॉपर बनेगा तो हम सेकंड वीडियो ज़रूर लेके आएंगे आपको, दोबारा हम इस फार्म में लेके आएंगे सेकंड वीडियो में, जब ये प्रॉपरली पूरा सेटअप हो जाएगा, प्रॉपरली अलग अलग ब्रीड्स इसमें बनेंगी, तो वो पूरी ब्रीड्स भी हम आपको दिखाएंगे। अभी 2 ही ब्रीड्स यहाँ पे हैं, प्रॉपरली हम आपको चेक करवाएंगे, एक एक ब्रीड हम आपको चेक कराएंगे, एक एक ब्रीड के बारे में बताएंगे। उस टाइम ऑस्ट्रेलियन ब्रीड भी आ जाएगी, सॉरी इंग्लैंड ब्रीड भी आ जाएंगी उस टाइम, तो इंग्लैंड ब्रीड्स भी दिखाएंगे, और भी कई विदेशी ब्रीड्स इसमें आएंगी। तो अगर किसी भी भाई को इस वीडियो के लिए कोई भी कमेंट्स हो या कोई क्वेश्चन हो तो हमें कमेंट्स कर सकते हैं। सर का व्हाट्सअप नंबर भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, आप कोई भी भाई को कोई क्वेश्चन हो डायरेक्ट सर को व्हाट्सअप कर सकते हैं। कॉल भी की टाइमिंग रहेगी, आप सुबह 10 बजे से लेकर 5 बजे के बीच में कॉल कर सकते हैं, उसके बाद आप कॉल मत कीजिएगा भाइयों, और जितना हो सके व्हाट्सअप ही कीजिएगा। सर जब भी फ्री होंगे आपको मैसेज रिप्लाई कर देंगे, या जैसा होगा सर आपको कॉल भी कर सकते हैं आपके क्वेश्चन के अनुसार। अगर क्वेश्चन लंबा है तो आपको कॉल करके भी सर बताएंगे प्रॉपरली। और अगर किसी भाई को कोई प्रोसेस पूछना है तो सर से आप बात कर सकते हैं। किसी भाई को इन आउट करना है, आई थिंक लेना है, बच्चे लेने हैं, या आपको सेल आउट के लिए या परचेज के लिए कोई इंक्वायरी है तो सर से आप कर सकते हैं। तो सर से हम एक छोटी सी चीज़ और पूछेंगे, सर ये जो लोन है ये किस टाइप से मिल सकता है? देखो, लोन प्रोसेस की जो इसकी कंडीशंस है उसमें क्या होता है, एक्चुअल में बैंक में फाइलिंग करना पड़ता है, और बैंक मेनली क्या होता है कि अगर हमारी फाइल प्रोसेसिंग सही है तो इसमें जनरली बैंक
50 से लेके 60% तक का लोन प्रोवाइड करवा देता है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि एक फाइल पूरी तैयार करवानी होगी प्रोफेशनल कोई सीए वगैरह से, और उसमें पूरा प्रोजेक्ट हमें दिखाना होगा कि किसी किसी हिसाब से हमें कितने पिक्स रखने हैं, कितने एरिया में हमें उसका रहने का बनाना है, कितने कौन सा सोलर पैनल लगाना है या कुछ भी ऐसा लगाना है, तो पूरा प्रोजेक्ट का एक फाइल हमें तैयार करवानी होगी और वो देन हमें बैंक में सबमिट करना होगा। उसके बाद बैंक हमें लोन देगा। बट सर इसमें जैसे किसी बंदे का एक मिनिमम चार्ज क्या होता है ये बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, और वो बैंक हमें कितने % तक लोन प्रोवाइड करा देता है इस सब प्रक्रिया पूरी करने के लिए, और अगर उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम आती है और लोन ले लिया, सब कुछ ले लिया, बेसिक नॉलेज बंदे को नहीं है, तो वो आपके यहाँ से ट्रेनिंग ले सकता है उस चीज़ की? देखो एक्चुअल में क्या है, ट्रेनिंग ले सकता है, कोई इश्यू नहीं है, बट जहाँ से भी ट्रेनिंग ले वहाँ पे एक सक्षम नॉलेज वाले पर्सन होने चाहिए। अभी ट्रेनिंग के पीरियड की नॉलेज है ना, किसी भी चैनल के माध्यम से, गूगल से, और वैसे भी आदमी अगर खर्चा ना करे, क्योंकि सब आजकल इन चीज़ों को एक बिजनेस कॉन्सेप्ट में कन्वर्ट कर लिया है सभी ने, और लोग है ना सामने वाले नए जो भी हमारे फार्मर भाई हैं लूटने के चक्कर में रहते हैं, उनसे एक मोटे अमाउंट में फीस ली जाती है। जनरली ऐसा होना नहीं चाहिए। जो जिस तरह की नॉलेज होती है हम आपस में एक दूसरे का सहयोग करके शेयर कर सकते हैं। तो सर इसमें एक चीज़ और कंफर्म करना था कि अगर कोई भाई आपसे कोई सामान मतलब ये पिक्स परचेज करना चाहे और उसको सेल आउट के लिए कहीं नहीं है उसको नॉलेज, तो उसके लिए आपसे कांटेक्ट कर सकता है उस चीज़ के लिए, और आपके पास सेल आउट का भी कोई ऑप्शन है कि वो बंदे से आप उसका सेल आउट करवा सकें उसका, अगर वो ये फार्म खोलता है तो? जनरली क्या होता है कि सेल आउट के प्रोसेस में लोग है ना कई भ्रांतियां फैलाते हैं। सेल आउट की किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। जिन भी किसी भाई को अगर सेल करने में जानवरों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है तो वो हमारे से डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। हम उनके जानवर किसी भी टाइम एनी टाइम परचेज कर सकते हैं। ऐसे ही अगर किसी को ज़रूरत हो, बच्चे की ज़रूरत हो, मादा की ज़रूरत हो या गिल्ड्स की ज़रूरत हो, उसके लिए भी वो हमारे फार्म पे विजिट कर सकते हैं, और विजिट करने के बाद वो यहाँ से बाई और सेलिंग का काम कर सकते हैं। तो सभी भाइयों को मैं यही चीज़ बोलूँगा, ये बिज़नेस स्टार्ट करना है तो बेसिक नॉलेज सबसे पहले आपको ज़रूरत है। अगर किसी भाई को स्टार्ट करना है तो सर से आके आप मिल सकते हैं। मैं सर का एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूंगा, तो सर से आप कांटेक्ट कीजिए, पूरी डिटेल आप लीजिए, सर से बेसिक नॉलेज लीजिए, और अगर आपको किसी भी चीज़ में हेल्प चाहिए सर की तो सर आपको हेल्प करेंगे प्रॉपरली। पूरा आपको सिस्टम समझाएंगे कैसे कैसे आप पिग फार्म खोल सकते हैं और कहाँ से आप बच्चे परचेज कर सकते हैं। आप सर से भी कर सकते हैं बच्चे परचेज, और बच्चों को कब कब वैक्सीन है उसका चार्ट तो मैं आपको डाल ही दूंगा वीडियो के बीच में, आप चेक कर सकते हैं चार्ट को कि वैक्सीन कब कब। और सबसे बेस्ट है कि आप डॉक्टर को ही रखिए, डॉक्टर के अलावा खुद वैक्सीन कभी मत कीजिएगा, क्योंकि 200-400 रुपए के चक्कर में आप काफ़ी नुकसान करा देंगे। अगर किसी बच्चे को कोई बीमारी हो गई तो सबसे इसमें यही है दोस्तों कि अपना डॉक्टर से ही वैक्सीन करवाइए। टाइम टू टाइम वैक्सीन, टाइम टू टाइम खाना, पूरा पोषण इनको दीजिए, और आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब कीजिए। तो वीडियो यही समाप्त करते हैं, धन्यवाद।